गाइस हम 1 से लेकर जितनी संख्याएं रहेंगी उसको टच करते जाएंगे और वो खत्म, तो 1 2 गिनते जाएंगे, ठीक है। जहाँ खत्म हो जाएगी वो लास्ट रहेगा। स्टार्ट करती हूँ। 1, 1। अब 2 किधर है? 2 इधर है क्या? no, नहीं। इधर है क्या? no, नहीं। इधर है क्या? नहीं। no, इधर है। no, ये रहा 2, 2। अब 3 दिखाओ, 3 किधर है? no, no, ये नहीं, ये no, नहीं। no, आप लोग ढूंढने में मदद करना मेरा, ठीक है। ये no, नहीं, ये नहीं, no, ये 3, 3। अब मुझे 4 ढूंढने में मेरा मदद करो। ये no, नहीं, no, no, नहीं, नहीं, no, ये भी नहीं। no, ये रहा 4, 4। अब मुझे 5 ढूंढने में मदद करो प्लीज, मुझे नहीं मिल रहा है। ये no, नहीं, no, ये no, ये no, ये नहीं, no, ये 5, यस मिल गया। अब मुझे 6 ढूंढने में मेरी मदद करो मेरी दोस्तों। no, ये no, ये no, ये no, ये 6, राइट आंसर। अब मुझे 7 ढूंढने में मेरा मदद करो। 7, यस मिल गया, ताली। अब मुझे 8 ढूंढने में मदद करो। no, ये no, अच्छा, ये येलो वाला। 8, यस। अब 9 मुझे दिखाओ कौन सा है। ये है? no, नहीं, ये तो ऑरेंज वाला है। 9, 9। अब 10 बचा है कि, तो यही आंसर होगा 10। 10, अब इसके आगे देखते हैं। अब 11 ढूंढने में हमारी मदद करो। 11 किधर है? ये no, ये no, ये no, ये ये तो फिर किधर है? अच्छा, ये रहा, मिल गया। अब 12 मेरी मदद करो ढूंढने में। ये नहीं मिल रहा। ओ माय गॉड, ये तो इधर है 12। यस। अब 13 देखो किधर है। 13 ये नहीं, नहीं, ये रहा 13। अब 14 ढूंढने में मदद करो। ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ये। ओ माय गॉड, ये ब्लू वाला है 14। अब 15 किधर है? 15 ढूंढो। ये ये ना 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 ना, ये तो रेड वाला है 15। अब 16 किधर है भाई साहब? ये ना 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 ना, ये पिंक कलर 16। अब 70 किधर है? 17 ये नो नो नो, राइट आंसर ग्रीन कलर। अब 18 ढूंढते हैं। कौन सा 18 है? ये नो नो नो, ये येलो वाला है। अब तो 19 ढूंढेंगे। 19 किधर है? ये नो, ये यस। अब 20 20 20 तो बस एक ही बचा, तो यही हो सकता है आंसर। वाह, राइट आंसर। अब 21 दिखाओ किधर है? ये नो। अब 22 किधर है? ये नो नो नो, ये रहा राइट आंसर। अब 23 दिखाओ। ये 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 नो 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 नो, ये रहा 23। अब मुझे 24 दिखाओ। आप दिखाओ गाइस, जिया। ये है नहीं, ये है नहीं, ये है नहीं, ये है। आपको दिख रहा है अनवी? दिख रहा है? अब 25 ढूंढो। ये है ये नहीं, ये राइट आंसर 25। अब 26 दिखाओ। 26 ये है नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, तो फिर कौन सा है? ओ माय गॉड, ये है 26। अब 27 किधर है? ये नो, ये राइट आंसर 27 ग्रीन कलर था। अब 28 कौन सा? ये नो, ये रहा येलो वाला 28। अब 29 दिखाओ। ये है क्या? नो नो नो, ये 29 भी मिल गया। अब 30 किधर है? 30 एक ही तो बचा है, यही तो हो सकता है ना? यही हो सकता है। यस बोलो। यही है। अब नेक्स्ट देखते हैं। 31 किधर है? आप दिखाओ अनवी। ये क्या? नो, ये क्या? नो, ये भी नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, तो फिर किधर है? ये रहा ग्रीन कलर का था। अब 32 किधर है? ये है क्या? ये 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 क्या?
तो है ही नहीं, फिर कैसे मिलेगा आंसर हम लोगों को? 32 तो नहीं है। अब क्या करूं? ओ भाई साहब 32 नहीं है तो आगे भी नहीं जा सकते ना, लग रहा है रुकना पड़ेगा हम लोग। अब इसमें बड़ी संख्या देखेंगे, कौन सी बड़ी संख्या है? ये है क्या? नो। ये है क्या? नो। ये है क्या? नो। यस, राइट आंसर 8। अब देखते हैं इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? ये नो, ये नो, ये नो, ये राइट आंसर 32। अब बताओ अनवी, कौन सा हो सकता है? 10 नहीं, 7 नहीं, 2 नहीं, 19, ये राइट आंसर। अब मुझे दिखाओ सबसे बड़ी संख्या इसमें। 15 तो नहीं होगा, 12 भी नहीं होगा, 3 भी नहीं होगा, तो फिर 18 भी हो सकता है ना सबसे बड़ी संख्या। यस, राइट आंसर। अब इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? सबसे बड़ी संख्या, सबसे सब, ये नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं, तो ये राइट आंसर। अब नेक्स्ट दिखाओ इसमें सबसे बड़ी संख्या। मुझे तो लग रहा है 11, नो नो नो, ये 13 भी, नो नो नो, 26, ये भी नहीं, अया 30 होगा, 30। अब इसके आगे देखते हैं सबसे बड़ी संख्या। ये नो नो, ये भी नो, ये भी नहीं, सबसे बड़ी संख्या तो 90 होगी ना बुद्धू। नेक्स्ट देखते हैं, बताओ अनवी, ये होगा नहीं, 31 नहीं, 40 नहीं, यस 91, 91 सबसे बड़ा होगा ना। यस। इसमें बताओ अनवी, कौन सी बड़ी संख्या है? तो 12 है नहीं ना, 21, ये भी नहीं, ये 41, यही तो आंसर है ना अनवी? इसमें सबसे बड़ी संख्या ये नो, ये नो, ये नो, ये 28 सबसे बड़ी संख्या थी। अब इसमें सबसे बड़ी संख्या 45 नो, 31 नो, 50 नो, 66, यस राइट आंसर। अब देखना है सबसे बड़ी संख्या, इसमें 0 तो होगा ही नहीं भाई साहब, 24 भी नहीं होगा भाई साहब, ये 16 नहीं, 70 भी नहीं, हाँ 37 हो सकता है, यस राइट आंसर। अब इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सी है? ये 25 नो, ये 10 नो, 19 नो, 30, यस राइट आंसर। अब इसमें सबसे बड़ी कौन सी संख्या है? 0 नहीं नहीं, ये तो गलत है, 14 भी नहीं, 13 भी नहीं, यस 25 राइट आंसर। इसमें सबसे बड़ी संख्या 1 तो नहीं होगा, 19 नहीं, 8 नहीं, 27, यस राइट आंसर। अब इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सा? 5, 16, 6 नहीं नहीं, 18 होगा, 18 राइट आंसर। इसमें सबसे बड़ी संख्या 70 नो, 3 नो, 19 नो, 26 राइट आंसर। इसमें सबसे बड़ी संख्या ये 1 नो, 5 नो, 16 नो, 28 राइट आंसर। इसमें देखते हैं कौन सी बड़ी संख्या भाई साहब। 27 नहीं होगा, 9 भी नहीं होगा, 1 तो बिल्कुल नहीं होगा, ये तो 30 ही होगा मुझे लगता है, यस राइट आंसर। अब इसमें सबसे बड़ी संख्या भाई साहब कौन सा है? ये तो नहीं नहीं, 47 भी नहीं, ये 52 होगा राइट आंसर। अब देखते हैं इसमें कौन सा सही है। गाइस मेरा हेल्प तो करो स्टूडेंटों, मुझे आ ही नहीं रहा है क्या। 15 नो, 26 नो, 53 भी नहीं, हाँ 58 हो सकता है, यस राइट आंसर। इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन सा? ये नो, 60 नो, 79 नो, ओ 94, यस राइट आंसर। ये भी इसमें सबसे बड़ी संख्या ये नहीं, 49 तो बिल्कुल नहीं, तो 82 नो, यस राइट आंसर। इसमें सबसे बड़ी संख्या 32 नहीं, 55 नो, 60 नो, तो 100 ही तो होगा ना, 100 सबसे बड़ी संख्या। हाँ, अब इसमें देखते हैं सबसे बड़ी संख्या किधर है अनवी, बताओ। 8 नो, ये भी नहीं, ये भी नहीं, यस 98, ये सबसे बड़ी संख्या है। सबसे बड़ी संख्या इसमें कौन सी है? 48 नो नो, 36, 63 नो, 8 बिल्कुल नहीं, 92 ही तो हो सकती है इसमें बड़ी संख्या। अब इसमें देख लेते हैं सबसे बड़ी संख्या नो,
ये भी नहीं, ये भी नहीं। हाँ, 93 सबसे सही संख्या, सबसे राइट आंसर। ये नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं, सबसे अच्छी संख्या, इसमें सबसे बड़ी संख्या 90 है। अब नेक्स्ट देखते हैं। इसमें भी 7 तो बिल्कुल नहीं, 53 तो ये भी नहीं, 50 नो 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 नो, 64 यस राइट आंसर। इसमें कौन बड़ी संख्या भाई? ये नो, ये भी नहीं, ये भी नहीं। हाँ यस 90, 90 से राइट आंसर। इसमें सबसे बड़ी संख्या 1 तो बिल्कुल नहीं, 14 तो ये भी नहीं, 11 तो बिल्कुल नहीं। हाँ 39 सबसे बड़ी संख्या है। इसमें सबसे बड़ी संख्या 17, ये भी नहीं, 25 नो, 10 ये तो बिल्कुल नहीं। हाँ हाँ 30 सबसे बड़ी संख्या हो सकती है। इसमें देखते हैं सबसे बड़ी संख्या, ये यस यही तो आंसर था। अब इसमें देखो सबसे बड़ी संख्या, जी 45 ये भी तो सही आंसर है। अब ये हमारा टेस्ट समाप्त हुआ। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं और इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑन कर दें ताकि आपको ऐसे क्वेश्चन और ऐसे क्वेश्चन आंसर ऐसे टेस्ट मिलता रहे। तो चलते हैं गाइस, बाय बाय, टेक केयर।